सो आज के लेक्चर में हम हार्ट साइकिल क्या रहती है और हार्ट साउंड क्या रहते हैं इसके बारे में देखेंगे। एनिमेशन थ्रू हम ये जो वीडियो है वो कंडक्ट करने वाले हैं। सो यहाँ पे आपको पूरा जो स्ट्रक्चर है वो समझ में आया होगा। एंटीरियर साइड कैसी है, पोस्टीरियर साइड कैसी है, पल्मोनरी वेन कैसी है, पल्मोनरी आर्टरी कैसी है, एवोर्टा कैसा दिखता है और जो कोरोनरी आर्टरी रहती है वो कहाँ पे प्रेजेंट रहती है। ये जो है ये आपका एवोर्टा है। देन ये जो है ये आपकी एसवीसी है। ये जो है आपकी पल्मोनरी है। ये जो पीछे का पार्ट है वो आपका लेफ्ट एट्रियम है। यहाँ अंदर हमको वॉल दिख रहे हैं। दिस वन इज द वॉल। ये जो है ये ग्रीन कलर की ट्राइकस्पाइड वॉल। ये जो है वे बाइकस्पाइड वॉल। ये पल्मोनरी में है वो पल्मोनरी वॉल। और जो एवोर्टा है उसके अंदर यहाँ जो है ये एओर्टिक वॉल। और ये जो बीच का पार्ट है इसको सेप्टम बोलते हैं। बीच का सेंटर पार्ट जो है उसको सिर्फ सेप्टम बोलेंगे। और साइड का जो है वो आपका मायोकार्डियम, पेरिकार्डियम एंड एंडोकार्डियम, सबसे बाहर का अंदर का, ऐसा हमने डिवाइड किया था। सो आर यू अंडरस्टैंड द पार्ट ऑफ हार्ट? दिस वन इज द राइट एट्रियम, दिस वन इज एसवीसी, दिस वन इज द आईवीसी, दैट इज द inferior vena cava, and this one is the right ventricle. Then this right ventricle goes into the pulmonary. This one is the pulmonary artery, which is the right pulmonary and left pulmonary, both are there. Then this pulmonary are again enter into the posterior side, that is the pulmonary vein. These are the pulmonary vein, they are 4 in number, which is enter into the left atrium, and this left atrium again goes into the left ventricle, and these left ventricle enter into the aorta, and this aorta gives supply to your whole body. And these are the coronary artery which supply blood to the heart. The working of heart is takes place in this way. Contraction and relaxation are there. So next is the cardiac cycle. So what is meant by the cardiac cycle? Heart require time for a contraction and relaxation is called as a cardiac cycle. So time required for the cardiac cycle is 0.8 second, and this 0.8 second can be divided into, again, depend on the part of the heart. So firstly, what is meant by the cardiac cycle? So जो कार्डियक साइकिल है वो एग्जैक्टली क्या रहता है? हार्ट जो है वो ब्लड पंपिंग ऑर्गन है। ये जो ऑर्गन है वो पंप हो गया तो ही आप सप्लाई जो है वो मिलने वाला है। हार्ट कॉन्ट्रैक्ट नहीं होगा, वो उसकी जगह पे वैसा ही रहा तो उसमें पंपिंग हो जाएगा क्या? ब्लड आपके ऑर्गन्स को मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। हार्ट में जो ऑर्गन्स रहते हैं, चेम्बर्स रहते हैं, अपर पार्ट को हमने एट्रियम बोला था। दिस वन इज द एट्रियम. टाइम रिक्वायर फॉर द एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन मीन्स एट्रियम का जो कॉन्ट्रैक्शन है, राइट और लेफ्ट दोनों भी साइड के जो एट्रियम है उनके लिए टाइम जो रिक्वायर्ड रहता है कॉन्ट्रैक्शन के लिए वो 0.1 सेकंड का रहता है. 0.1 सेकंड इज द एट्रियल सिस्टोल. उसको क्या बोलते हैं? एट्रियल सिस्टोल बोलते हैं. तो टाइम रिक्वायर फॉर द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, वेंट्रिकल्स तो बड़े रहते हैं एज कंपेयर टू द एट्रियम, एट्रियम से बड़े रहते हैं. टाइम रिक्वायर फॉर द वेंट्रिकुलर सिस्टोल इज अराउंड 0.3 सेकेंड्स. इसको जो लगने वाला टाइम जो है वो कितना रहेगा? 0.3 सेकेंड्स का रहेगा. और टाइम रिक्वायर फॉर द कंप्लीट हार्ट डिस्टॉल, जो हार्ट है उसको पूरे हार्ट को डिस्टॉल होने में मीन्स रिलैक्स होने में लगने वाला जो टाइम हो वो 0.4 सेकेंड्स का रहेगा. तो अभी आपको समझ में आया एट्रियल सिस्टोल मीन्स क्या रहेगा? एट्रियम का कॉन्ट्रैक्शन रहेगा, एट्रियम छोटे होंगे उसमें. सेकेंड इज द वेंट्रिकुलर सिस्टोल, उसमें वेंट्रिकल्स छोटे रहेंगे और उसको लगने वाला टाइम जो है वो 0.3 सेकेंड्स का रहेगा. और थर्ड वन इज द कंप्लीट कार्डियक डिस्टॉल. ये जो कंप्लीट कार्डियक डिस्टॉल है वो 0.4 सेकेंड्स का रहेगा और उसमें हार्ट पूरा जो है उसका एट्रियम और वेंट्रिकल दोनों भी क्या होंगे? रिलैक्स होंगे और नेक्स्ट साइकिल के लिए प्रिपेयर हो जाएंगे. उसके जो सेल्स है वो वर्क कर करके थक जाते हैं कंटिन्यूस. आपका हार्ट जो है वो कंटिन्यूस बीट करता है. उसके लिए रिलैक्सेशन के लिए थोड़ा सा टाइम जो है वो रिक्वायर रहता है और वो जो 0.4 सेकेंड का है वो रेस्टिंग पीरियड करके उसको बोला जाता है. उसे कंप्लीट कार्डियक डिस्टॉल बोलते हैं. तो भाई आपको समझ में आया एट्रियल सिस्टोल क्या रहेगा और वेंट्रिकुलर सिस्टोल क्या रहेगा और कंप्लीट कार्डियक डिस्टॉल क्या रहेगा. टोटल हार्ट
कॉन्ट्रैक्शन एंड रिलैक्सेशन रिक्वायर्ड टाइम इज अराउंड 0.8 सेकेंड। ऐसा ही 0.8 सेकेंड के जो कंप्लीट साइकिल है आपके 1 मिनट में 60 to 80 साइकिल्स जो है वो आपके कंप्लीट होने चाहिए, तभी आपका जो हार्ट है वो प्रॉपर काम कर रहा है वैसा समझ में आता है। अभी आपका जो हार्ट है वो स्लोली वर्क करता है, कभी कभी ये जो हार्ट है आपका बहुत स्लोली वर्क करता है, मीन्स उसका कॉन्ट्रैक्शन जो है वो बहुत स्लोली हो जाता है, उसको ब्रैडिकार्डिया ऐसा बोलते हैं। तो कभी कभी ये जो हार्ट है वो बहुत फास्टली क्या करता है, पंप करता है, तो उसको ट्रकीकार्डिया ऐसे बोलते हैं। हार्ट साउंड, सो आपने देखा होगा कि डॉक्टर जो है वो स्टेथोस्कोप जो है वो आपके चेस्ट वॉल पे लगा के हार्ट का साउंड जो है वो चेक करते हैं। वो जो साउंड है वो 2 टाइप्स का रहता है, इसको एक को लूप ऐसा बोलते हैं, LUB लूप बोलते हैं, तो दूसरे को DUP डूप बोलते हैं। सो 2 टाइप के साउंड जो है वो वहाँ पे वॉल्स प्रेजेंट रहते हैं, हार्ट में क्या रहते हैं, वॉल्स प्रेजेंट रहते हैं। ये जो वॉल्स है, ये जो व्हाइट कलर की दिख रही है, वो क्लोज और ओपन होते टाइम क्या हो जाता है, उससे एक प्रकार का साउंड क्रिएट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, हार्ट साउंड बोलते हैं। जो हार्ट साउंड है वो 2 टाइप्स का रहता है, LUB लूप स्लाइटली लाउडर एंड इट इज द साउंड ऑफ एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल। जो एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में यहाँ पे ये जो दिख रहे हैं, एक राइट साइड और एक लेफ्ट साइड, ये जो है एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल है, और ये जो एट्रियोवेंट्रिकल, एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच के वॉल है, ये जब क्लोज होते हैं उसके क्लोजिंग का आवाज जो है वो थोड़ा सा लाउडर लेता है, उसको लूप बोलते हैं। तो यहाँ पे ये जो है दिस वन पल्मोनरी के बराबर नीचे, मैंने इसके पहले आपको ऑर्गन्स दिखाए थे, पार्ट्स दिखाए, तो पल्मोनरी के बराबर नीचे ये जो है आपकी पल्मोनरी वॉल प्रेजेंट है। और यहाँ पे दिस वन, ये जो ग्रीन कलर की है ये आपकी एवोर्टिक वॉल है। एवोर्टा के बराबर नीचे यहाँ पे आपको ग्रीन कलर की दिख रही है, ये आपकी एवोर्टिक वॉल है। सो ये एवोर्टिक एंड पल्मोनरी वॉल क्लोज होने का जो साउंड आता है उसको डूप ऐसे बोलते हैं, DUP डूप। और ये जो साउंड है वो थोड़ा सा कैसा रहता है, सॉफ्टर रहता है देन द लूप। लूप से वो सॉफ्टर रहता है, क्योंकि आपने देखा होगा ये जो वॉल्स है वो बड़ी वॉल्स है, और उससे जो साउंड क्रिएट होगा वो ऑब्वियसली ज़्यादा रहेगा देन द डूप। लूप एंड डूप अभी आपको समझ में आया। लूप मीन्स एट्रियोवेंट्रिकुलर वॉल्स क्लोज होने की जो आवाज है उसको लूप बोलते हैं। तो एओर्टिक वॉल और पल्मोनरी वॉल क्लोज होने की जो आवाज है उसको डूप ऐसा बोलते हैं। यहाँ पे आपको हार्ट का जो सर्कुलेशन है ये दिखाई दे रहा है। दिस वन इज द SVC, दिस वन इज द IVC, एंड दिस वन इज द राइट atrium, then this one is the right ventricle, then this goes into the pulmonary artery, then this pulmonary again enter through a pulmonary vein, enter in this area, this is the left atrium, and then this left atrium to the left ventricle, and this left ventricle to the aorta, and give supply to all body parts. So now you can easily understand right atrium, right ventricle, then pulmonary artery, then pulmonary vein, then left atrium, left ventricle, and the aorta.